अस्सलाम वालेकुम गाइस, कैसे हैं आप सब लोग। मैं अहमद अशरफ MTJ मोबाइल से। आज हमारे पास ईशान भाई आए हैं, बड़ी दूर से आए हैं। तो मैंने नाम सुना था, हमारा यूट्यूब देख के चैनल से आए हैं और क्लास चेंज कराना है। तो भाई से रिव्यूज़ लेते हैं, भाई को हमारी सर्विसेज कैसी लगी और काम कैसे किया है, ये ईशान भाई बताइएगा। तो मैंने इनका नाम सुना था यूट्यूब पे, मैंने वीडियो देखी थी इनकी, अच्छा काम करते हैं और इसीलिए इनके पास है मोबाइल लैब से जाना था। तो अच्छा इन्होंने काम किया, मुझे पसंद आया। तो